तो दोस्तों अगर आप 500 रुपये से कम के बजट का यूएसबी कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो सर्च कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए है। क्योंकि आज मैं आपके लेके आया हूँ जेब्रोनिक ब्रांड का ये मल्टीमीडिया कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो, जिसे कंपनी जुड़वा 555 के नाम से बुलाती है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, कंप्लीट प्रोडक्ट ओवरव्यू लेंगे और जानेंगे कि इसे खरीदना वर्थ है भी या नहीं। मैं हूँ अविनाश, स्वागत है मेरे चैनल में। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों मैंने इसे फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे 415 रुपीज़ में मैंने परचेज़ किया था और आज की डेट में इसका प्राइस 495 है। ऑफर पीरियड के समय में आपको ये 300 रुपीज़ में भी मिल सकता है। तो दोस्तों जब ये मुझे डिलीवर हुआ था तो ये कुछ इस तरह के कार्टन बॉक्स में आया था। अब इससे आप देख सकते हैं इसका साइज़ कितना बड़ा था और इतने छोटे से एक कीबोर्ड बॉक्स के लिए फ्लिपकार्ट ने इसे बहुत अच्छी तरह से पैकिंग किया था, जिसके लिए फ्लिपकार्ट को मैं ऑब्वियसली एक थम्स अप देना चाहूँगा। चलिए इसके बॉक्स पे हम लोग देख लेते हैं कि क्या मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंपनी कहती है कि इसमें एक रुपीज़ की भी आपको मिल जाता है, कि जिसे यहाँ पे कंपनी ने हाईलाइट किया है, जिसे हम लोग देखेंगे। USB इंटरफेस है, इसमें 1.2 मीटर का आपको केबल मिलता है और इसमें 9 डेडिकेटेड हॉट कीज़ अर्थात मल्टीमीडिया कीज़ भी है। प्लग एंड प्ले है अर्थात आपको कोई ड्राइवर नहीं लगता है। सेम थिंग आपके USB माउस पर भी अप्लाई होता है। बैक साइड में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर इसकी प्राइसिंग दी गई है और ये एक मेड इन चाइना प्रोडक्ट है। बाकी डिटेल्स आप यहाँ पे चाहे तो वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब इसे फटाफट हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं। तो दोस्तों इसके अंदर में आप देखते हैं तो ये सिर्फ एक सिंपल कार्टून बॉक्स के अंदर में आता है और यहाँ पर एक सिंपल प्लास्टिक पाउच के अंदर आपको ये कीबोर्ड और माउस भी आपके इस प्लास्टिक रैप में आपको मिल जाता है। चलिए इसे हम लोग बाहर निकाल लेते हैं और इसके अलावा इसके अंदर जो आपको 2 पेपर्स मिले हैं, इसमें जेब्रोनिक कि इस प्रोडक्ट के डूज एंड डोंट लिखे हुए। आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके इसे यहाँ पढ़ सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग कीबोर्ड को देख लेते हैं दोस्तों। तो कीबोर्ड यहाँ पर आप देख सकते हैं जो साइज़ है, जो नॉर्मल कीबोर्ड होता है आपका, उससे थोड़ा सा ये देखने आपको छोटा लग रहा है, क्योंकि इसका रीज़न भी आपको यहाँ देखने से समझ में आएगा कि इसके जो एजेस है वो बिल्कुल ही जहाँ तक इसका जो बटन्स है लास्ट वहाँ तक ही ये जाता है। बॉटम में भी ये लगभग कुछ वैसा ही है और साइड में आप देख सकते हैं। ऊपर में जो यहाँ पे ये एरिया दिया गया है दोस्तों, इसके ये जिसे हॉट कीज़ कहते हैं, जिसे मल्टीमीडिया की भी कहते हैं, उसके लिए दिया गया है, जो कि आप यहाँ देख सकते हैं। आप यहाँ से आप अपने साउंड को, वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं और उसके अलावा यहाँ पर आपका फॉरवर्ड, प्ले एंड पॉज और मेल और इस यहाँ पर सर्च की दिया गया है, जिससे कि हम लोग देखेंगे कि ये काम करता है या नहीं। बैक साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर पूरी तरह से क्लीन है, जेब्रोनिक की ब्रांडिंग दी गई है। यहाँ पर आपको इसे स्टैंड दिया गया है, जो कि नॉर्मली आपको सारे कीबोर्ड में मिल जाता है, जो कि आपके हाइट रेस करने का काम में आता है। जहाँ तक इसके बटन कीज़ की क्वालिटी की बात करें दोस्तों, तो जो प्लास्टिक जो इसमें यूज़ हुआ, अगर आप खुद सामने से देखेंगे तो ये प्लास्टिक बहुत ही एवरेज क्वालिटी का है। आप कह सकते हैं कि ये रिसाइकल प्लास्टिक से बना हो और जो कीज़ के ऊपर में जो इसकी जो डिजिट्स हैं वो एक्चुअली प्रिंट नहीं किए गए, जो कि एक अच्छी बात है। ये इसे यहाँ पर पेस्ट किया गया है, जो कि आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा। तो ये एक अच्छी बात है, आपके लॉन्ग टर्म यूजेस में भी जो आपके डिजिट्स है वो बाहर नहीं आने वाले हैं। बटन्स की अगर मैं बात करूँ तो जैसे कि आपको मैं स्पेस बार दिखाता हूँ, अगर मैं इसे कॉर्नर से भी प्रेस करता हूँ तो ये पूरा स्पेस बार एक साथ यूनिफॉर्मली प्रेस हो रहा है। कीज़ में भी आप देख सकते हैं। ऑब्वियसली ये आपको प्रीमियम क्वालिटी के जो कीबोर्ड मिलते हैं उस तरह का आपको फीलिंग नहीं आ रहा है, लेकिन ये इतना बुरा भी नहीं है, आपके डेली यूसेज के लिए परफेक्टली काम करेगा। अब आइए हम लोग देख लेते हैं इसके नंबर बटन्स को। तो नंबर बटन्स में दोस्तों आपको एक फुल फ्लेज कीबोर्ड की तरह ही आपको इसमें सारे बटन्स मिल जाते हैं। आपको ऐसा कोई भी बटन्स मिसिंग नहीं है। यहाँ पर आपका नंबर लॉक, कैप्स लॉक और स्क्रॉल लॉक के लिए लाइट्स दिया गया। इसे हम लोग इसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट करके देखेंगे। माउस की बात करें तो दोस्तों, तो माउस का जो साइज़ है ये एक्चुअली थोड़ा छोटा है, एवरेज साइज़ से ये थोड़ा आपको छोटा मिल रहा है। आपको यहाँ देख सकते हैं इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी एवरेज ही है
और साइज़ भी बहुत छोटा है। बैक साइड में आप देखें तो ज़्यादा कुछ है नहीं, यहाँ पर आपके स्क्रूज़ को कवर किया गया है और जेब्रोनिक की ब्रांडिंग आपको मिल जा रही है। वेट इसका बहुत ही हल्का है और यहाँ पर आपका इसका साउंड को आप सुन सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम लोग इसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट करके देखते हैं। आइए दोस्तों, अब हम लोग इसे अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर लेते हैं। तो इधर मैंने तो जैसा कि आपने साउंड इसका सुना होगा, ये दोनों कनेक्ट हो गया है। तो अगर हम माउस को देखें तो हाँ, यहाँ अच्छी तरह से काम कर रहा है। और यहाँ चलिए हम लोग मैं अपने ही चैनल को खोल लेता हूँ। चलिए अब इसकी कीबोर्ड की भी चेकिंग हम लोग कर लेते हैं। तो अगर आपको इसका नॉइस सुनाई दे रहा हो तो आप देख सकते हैं इसका जो कीबोर्ड है थोड़ा नॉइसी है, लेकिन काम बहुत ही अच्छी तरह से कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। तो अब चलिए हम लोग इसी वीडियो को प्ले कर देखते हैं। आइए दोस्तों, अब इसके मल्टीमीडिया कीज़ को हम लोग टेस्ट कर लेते हैं। तो पहला बटन आपका प्ले और पॉज का है, तो हम लोग यहाँ से देखते हैं प्ले और पॉज होता है नहीं। तो पहली बार में तो नहीं हुआ, तो मैं पहले इसे एक बार माउस से प्ले कर देता हूँ। दोस्तों, फ्लिपकार्ट से मैंने LG मोबाइल 30,000 के प्राइस टैग के साथ ऑर्डर किया था। चलिए इसे हम लोग पॉज करने की कोशिश करते हैं। तो हाँ, ये पॉज बटन बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है। ये पॉज हो गया, फिर से प्ले करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग तो ये पॉज और प्ले काम कर रहा है। अब चलिए वॉल्यूम हम लोग यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन में, हम वॉल्यूम को लो करते हैं। तो ज़रूर वॉल्यूम बटन बहुत अच्छी तरह से काम कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर सर्च बटन दिया गया है, देखते हैं हम। तो सर्च बटन ना आपका लैपटॉप पे देख सकते हैं। मैं इसका वॉल्यूम कम कर देता हूँ। तो लैपटॉप में आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च का बार भी खुल गया है। तो इसके अलावा अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये म्यूज़िक कंट्रोलर का बटन है, तो इसे हम लोग प्रेस करके देखते हैं। तो यहाँ लैपटॉप में आप देख सकते हैं। तो ये दोस्तों, ये सारे जितने मल्टीमीडिया कीज यहाँ पे आपको दिए गए हैं वो बिल्कुल ही अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं। अब यहाँ जो इंडिकेटर्स दिया गया है उसे हम लोग देखते हैं। अब यहाँ पर एक नंबर लॉक का यहाँ पर दूसरा कैप्स लॉक भी मैं ऑन करता हूँ, तो कैप्स लॉक का भी ये ग्रीन हो गया है। और तीसरा है स्क्रॉल लॉक। तो ये तीनों लाइट्स भी आपके बहुत अच्छी तरीक़े से काम कर रहे हैं। तो दोस्तों, ओवरऑल जो प्राइस रेंज इसका कहा गया है, आप जैसे कि मैं इसे 415 रुपये में परचेज़ किया हूँ, तो उस प्राइस रेंज में ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आप 500 रुपये से कम के बजट में एक कीबोर्ड विथ माउस लेना चाहते हैं तो ये कॉम्बो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। अगर आप डेली यूसेज के लिए घर में नॉर्मल अभी जैसे कि ऑनलाइन क्लासेस चल रही है या फिर आप अपने ऑनलाइन वर्क के लिए, लाइट वर्क के लिए इसे यूज़ करना चाहते हैं, तो ये बिल्कुल ही परफेक्ट प्रोडक्ट है इस प्राइस पे। इवन हो सकता है आपको सेल्स के टाइम में जब आपके ऑफर्स होते हैं उस समय आपको ये 300 रुपीज़ के प्राइस में भी मिल सकता है, जैसा कि बहुत सारे यूजर्स ने क्लेम भी किया है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा डिसीजन लेने के लिए कि आपको ये कीबोर्ड खरीदना है या नहीं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।